सैमसंग J4 Plus का अनबॉक्सिंग करेंगे। तो आइए हम देखते हैं इस डब्बे में क्या क्या है। चलिए स्टार्ट करते हैं। ये है एडाप्टर जो कि 1 एम्पियर का है। एक है ये आपको ईयरफोन जो कि नॉर्मल वाला ही है, और ये है डाटा केबल, और ये है सिम इजेक्शन पिन, और ये है क्विक स्टार्ट गाइड। चलिए ये सबको हम रखते हैं साइड में, और फ़ोन के बारे में हम देखते हैं कि फ़ोन में कैसे। चलिए फ़ोन को करते हैं हम स्टार्ट और देखते हैं कि फ़ोन में क्या क्या है। फ़ोन में आपको बहुत ही सुंदर नज़र आ रहा है। फ़ोन बहुत बढ़िया ही बनाया है सैमसंग ने, जो कि लग रहा है कि महंगा रेंज का फ़ोन होगा। और इस फ़ोन का कीमत सैमसंग ने 10,990 रुपये रखा है, जो कि इसमें 2 GB रैम और 32 GB इंटरनल स्टोरेज है, जो कि इसको आप 256 GB तक भी बढ़ा सकते हैं। यहाँ पर एक वैल्यूम रॉकर दिया हुआ है। यहाँ पर सिम कार्ड 1 और यहाँ पर सिम कार्ड प्लस कार्ड स्लॉट है। पीछे कैमरे की बात करें तो यहाँ पर 13 मेगापिक्सल का कैमरा है, जो कि 1.9 अपर्चर के साथ विद फ्लैश लाइट आएगा। और आगे कैमरा की बात करें तो इसमें आपको 5 मेगापिक्सल का कैमरा मिलेगा और फ्लैश लाइट के साथ ये भी मिलेगा। इसमें आपको 3300 mAh की बैटरी मिलेगा, जो कि पावरफुल बैटरी है इसके हिसाब से। ये फ़ोन में हम देखते हैं क्या क्या है। फ़ोन में आपको मिलने वाला है एंड्रॉयड 8.1 है, जो कि ओरियो एंड्रॉयड 8.1 ओरियो है। और इसमें स्नैपड्रैगन 425 दिया हुआ है। लुक के बारे में हम बात करें तो हमें तो बहुत ही अच्छा लगा। और इसमें आप फेस अनलॉक भी लगा सकते हैं। और सैमसंग पे मिनी का आपको सपोर्ट भी मिलेगा। डिस्प्ले की बात करें तो इसमें सैमसंग ने थोड़ा सा कमी किया है। सुपर एमोलेड डिस्प्ले नहीं है, जो कि HD+ है। बाकी तो आपको सेंसर मिल जाएगा। सेंसर में आपको यहाँ पर लाइट सेंसर भी दिया हुआ है, जो कि काफ़ी अच्छा है।